وجنوده أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں دوستو عزیزینی بھائی دنیا کے انسانوں کی سب سے بڑی ضرورت اپنے اللہ کی معرفت ہے اور اپنے اللہ کی رضا ہے اس کائنات کا کوئی خالق ہے اس کائنات کا کوئی مالک ہے اس کائنات کا کوئی رب ہے تو وہ کون ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کے سمجھانے کے لیے اس دنیا میں 124,000 کم و بیش انبیاء علیہم السلام کو اللہ پاک نے دنیا میں بھیجا اور گاہے بگاہے اپنی کچھ کتابیں بھی اللہ پاک نے نازل فرمائی کہ کون ہے جس نے ساری کائنات کو بنایا کون ہے جس نے ساری کائنات کو چلایا انبیاء علیہم السلام کا سلسلہ اللہ پاک نے جاری فرمایا اور انبیاء علیہم السلام نے دنیا میں آ کر انسانوں کو اس کائنات کے خالق کا تعارف کرایا اس کائنات کے مالک کا تعارف کرائے تو وہ کون ہے تو انہوں نے بتایا کہ وہ ایک اللہ ہے اس لیے انبیاء علیہم السلام نے آ کر دنیا کے انسانوں کو ایک کلمے کی دعوت دی ہے لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ لا الہ الا اللہ یوسف صدیق اللہ لا الہ الا اللہ داؤد خلیفۃ اللہ لا الہ الا اللہ سلیمان صاحب المملوکت لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نبیوں کی دعوت دنیا میں کہ دنیا کے انسانوں کو ایک اللہ کا تعارف کرایا کہ پوری کائنات میں ایک اللہ کا ملک ہے ساری کائنات میں ایک اللہ کی چل نبیوں نے اللہ کا تعارف کرایا اور اللہ نے گاہے بگاہے کتابیں نازل فرمائیں تو ان کتابوں کے ذریعے اللہ نے اپنے بندوں کو اپنی ذات اقدس کا تعارف کرایا کہ کائنات کا خالق اللہ ہے ساری کائنات کا مالک اللہ ہے ساری کائنات کو وجود دینے والا اللہ ہے اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے جو کتاب نازل فرمائی قرآن پاک اس نے تو کھول کھول کر اللہ کی تعریف کو بیان کیا اللہ کی قدرت کو اللہ کی طاقت کو اللہ کی حکومت کو بلکہ سوال کیا کہ کائنات کو بنانے والا کون تم دیکھتے نہیں آسمان کی چھت کو کیسے اٹھا دیا گیا ہاں تم دیکھتے نہیں زمین کا فرش کیسے بچھا دیا گیا افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت کیا وہ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کہ اس کو کیسے پیدا کیا گیا والی السماء کیف رفعت کیا وہ آسمان کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے اس کی چھت کو اٹھا دیا گیا اور والی الارض کیف سطحت کیا وہ زمین کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے اس کو بچھا دیا گیا وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ اور کیا وہ پہاڑوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے ان کے کیل زمین میں گاڑ دی گئی کون ہے یہ ساری کائنات کا بنانے والا کون ہے یہ ساری کائنات کا چلانے والا تو قرآن نے تعارف کرایا کہ وہ ایک اللہ کی ذات ہے بلکہ قرآن میں سورہ طٰہٰ کی آیتوں میں تو بڑے خوبصورت انداز میں قرآن نے اللہ کا تعارف کرایا قرآن نے اللہ کی پہچان کرائی قرآن میں کہا کہ تنزیل ممن خلق الارض والسماوات العلا فرمایا کہ اس قرآن کو ذات کی طرف سے تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا جا رہا ہے کہ جس نے زمین کو بنایا اور آسمان کی چھت کو اٹھایا تو یہاں پر فوراً اللہ کا تذکرہ نہیں ہے تو ہمارے اندر سوال پیدا ہوگا کہ کون ہے کہ جس نے زمین کو بھی بچھایا اور آسمان کی چھت کو بھی اٹھایا اور قرآن کو تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا تو ہمارے اس سوال کے جواب میں قرآن فوراً نہیں کہتا کہ وہ اللہ ہے بلکہ شوق بڑھنا چاہیے طلب بڑھنی چاہیے تو قرآن کہتا ہے الرحمن علی العرش استوا کہ وہ بے حد مہربان ہے اور عرش پر استوا کیے ہوئے ہے تو اب سوال میں اور شدت ہے یار اب تو بتاؤ وہ کون ہے تو قرآن نہیں کہتا وہ اللہ ہے تو قرآن کہتا ہے الرحمن علی العرش استوا لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرا فرمایا کہ جو کچھ آسمان میں اسی کا ہے اور جو کچھ زمین میں وہ بھی اسی کا ہے اور جو کچھ درمیان میں اس کا مالک اکیلا وہ اور جو کچھ تحت السرا میں اس کا بھی اکیلا مالک وہ ہے اب انسان کسی کی جب بہت بڑی پراپرٹی دیکھتا ہے نا تو بڑا متاثر ہوتا ہے یار اتنی پراپرٹی اتنے سامان اور اتنی زمین ہے
तो कुरान ने कहा कि आसमान और ज़मीन और दरमियान यहाँ तक के तहत सारा सारी कायनात का एक एक ज़र्रा उसकी हुकूमत में उसकी अपनी मिल्कियत में। तो इंसान मुतासिर होता है, यार अब तो बताओ वो कौन है। तो कुरान नहीं कहता कि वो अल्लाह है, और तलब बढ़नी चाहिए और शौक़ बढ़ना चाहिए। तो कुरान कहता है व इन तजहर बिल कौल फइन्नहु यअलमु सिर्रा व अख्फा, कि तुम ज़ोर से बोलो तो भी सुनता है, और तुम आहिस्ता बोलो तो भी सुनता है, और तुम ज़ुबान बन कर के दिल में बोलो ना तो तुम्हारी दिल की बात भी वो सुनता है। अब यहाँ पर सवाल में शिद्दत होती है, यार अब तो बता दो कौन है। तो कुरान यहाँ पहुँच कर कहता है कि अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, फरमाया कि वो एक अल्लाह है। वो कैसा? कहा कि उसके अलावा माबूद कोई नहीं, सारी कायनात का अकेला माबूद अल्लाह, किसके सामने सर को झुकाएं। इसलिए अल्लाह वाले ज़र्बे लगाते हैं, ला माबूद इल्लल्लाह, ला मक़सूद इल्लल्लाह, ला मस्जूद इल्लल्लाह, ला मरगूब इल्लल्लाह, ला मतलूब इल्लल्लाह, ला इलाहा के इल्लल्लाह, कि कोई नहीं, बस पूरी कायनात में एक अकेले अल्लाह का मुल्क, पूरी कायनात में एक अल्लाह की हुकूमत, सारी कायनात में एक अल्लाह की चलती, पूरी कायनात का अकेला पालनहार, पूरी कायनात को अपने कुदरत से अदम से वजूद देने वाला कौन? तो कुरान ने कहा कि वो अल्लाह। हम कुरान से सवाल करें कि ज़मीन का फर्श किसने बिछाया, कुरान जवाब देगा अल्लाह। आसमान की छत को किसने उठाया, कुरान ने जवाब दिया अल्लाह। और पहाड़ों को किसने गाड़ दिया, तो कुरान ने कहा अल्लाह। हवाओं को चलाने वाला कौन, कुरान का जवाब आया अल्लाह। बादलों का बरसाने वाला कौन, तो कुरान का जवाब आया अल्लाह। और उस बरसती बारिश से ज़मीन से ढेर सारी शक्लों का वजूद देने वाला कौन, तो कुरान ने कहा अल्लाह। अल्लाह अल्लाह की सारी कायनात में एक अल्लाह का मुल्क। कुरान ने कहा कि अलम नजअलिल अर्द मिहादा, अल्लाह फरमाते हैं कि हमने ज़मीन को बिछौना नहीं बनाया, वल जिबाल अवतादा, पहाड़ों को मेखों वाला बनाया, व खलकनाकुम अज़्वाजा, तुमको जोड़ा जोड़ा हमने ही पैदा किया, वजअलना नौमकुम सुबाता, तुम्हारी नींद को आराम दे हमने बनाया, वजअलना लैल लिबासा, पर रात को पर्दे का सबब हमने बनाया, वजअलना नहार माआशा, दिन को तुम्हारी कमाई और धंधे का जरिया हमने बनाया, वबनैना फौकुकुम सबअन शिदादा, तुम्हारे ऊपर सात मजबूत आसमान हमने बनाए, वजअलना सिराजा वहाजा, दहकता हुआ चराग, सूरज को हमने पैदा किया, वअंज़लना मिनल मुअसिराति माअन फज्जाजा, और बादलों से पानी का रेला हमने उतारा। तो कुरान ने अल्लाह का तारुफ कराया कि सारी कायनात के खालिक अल्लाह हैं, सारी कायनात के मालिक अल्लाह हैं, कोई उसका शरीक है? कहा कि कोई अल्लाह का शरीक नहीं। कोई अल्लाह की हुकूमत में अल्लाह का वजीर, कोई अल्लाह का मशीर, का अल्लाह का मशीर कोई नहीं, अल्लाह का वजीर कोई नहीं, अल्लाह के जैसा कोई नहीं। ये कुरान अल्लाह का तारुफ कराता है, ये कुरान अल्लाह की पहचान कराता है। प्यारे भाइयों, सारे दुनिया के इंसानों को कुरान का पैगाम है कि अल्लाह को पहचानो, सारी दुनिया के इंसानों को अंबिया अलैहिस्सलाम का पैगाम है कि अल्लाह को पहचानो, और सारी दुनिया के इंसानों को खातिमुन नबीयीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है कि अल्लाह को पहचानो, कि सारी कायनात के खालिक और मालिक एक अकेले अल्लाह हैं। इस कायनात में दिल लगाने के लायक अगर किसी की ज़ात है तो अल्लाह की ज़ात है। इसलिए कलमे का पहला जुज़ है ला इलाहा, कोई माबूद नहीं, ला से शुरुआत की गई है। ये ला गोया एक तलवार है, जिस तलवार को कायनात की हर शय पर चला दो कि सारी कायनात में से किसी से कुछ नहीं, बस एक अल्लाह से होता, वो कायनात, वो तलवार, वो कलमे की तलवार कायनात की हर मखलूक पर चलेगी, चूंटी से लेकर जिब्राइल तक, और फर्श से लेकर अर्श तक, और कतरे से लेकर समंदरों तक, और एक छोटी सी बंदूक की गोली से लेकर एटमी मिजाइलों तक और पेट्रियट तक, सारी कायनात में एक अकेले अल्लाह का मुल्क है। ये सारी कायनात ला के इनसे होता कुछ नहीं, होता एक अकेले अल्लाह की ज़ात से है। अल्लाह जो चाहे अपनी कुदरत से करके दिखाए, अल्लाह जब चाहे अपनी कुदरत से करके दिखाए, वो मारने पर आए कोई बचा नहीं सकता, अल्लाह बचाने पर आए कोई मार नहीं सकता, अल्लाह देने पर आए सारी कायनात लेकर जाए अपनी ख्वाहिशात की हद तक, उसके खजानों में मच्छर के पर के बराबर कमी ना हो, वो ना देने के फैसले करें कोई दे नहीं सकता। अल्लाह बचाने पर आए मिसाइल फाड़ दो, अल्लाह अपने कुदरत से बचा के दिखाए, और अल्लाह मारने पर आए सारी दवाइयाँ इकट्ठी करो, अल्लाह अपने कुदरत से मार के दिखाए, वो ज़िंदगी देने पर आए तो भड़कती आग में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ज़िंदगी दे दें, वो बचाने पर आए तो चलती छुरी के नीचे इस्माइल अलैहिस्सलाम को बचा दें, वो बचाने पर आए
तो मछली के पेट में यूनुस अलैहिस्सलाम को बचा के दिखा दे। वो वजूद के फैसले करे तो माँ बाप का मोहताज नहीं, आदम अलैहिस्सलाम को बगैर माँ बाप के पैदा करके दिखा दिया। वो वजूद का फैसला करे तो बाप का मोहताज नहीं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के अल्लाह पाक ने पैदा करके दिखा दिया। वो वजूद का फैसला करे तो पहाड़ में से ऊंटनी को वजूद दे के दिखाए, वो किसी सबब और किसी शक्ल का मोहताज नहीं। वो हिफाजत के फैसले करे तो फिर मकड़ी के जाले भी हिफाजत का काम कर जाते हैं और कबूतर के अंडे भी हिफाजत का काम कर जाते हैं। वो ऐसे कुदरत और ताकत के मालिक हैं कि जब पार लगाने पर आए तो बहते दरिया को एक दम में रोक के दिखाए और जब डुबाने पर आए तो रुके दरिया को एक दम मिला के दिखाए। अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की ताकत हम कुरान खगा लें। कुरान में अल्लाह पाक ने अपनी कुदरत के वाकयात को सुनाया, अपनी ताकत के वाकयात को सुनाया। मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, वमा तिलका बियमीनिका या मूसा, मूसा तुम्हारे सीधे हाथ में क्या है? तो उन्होंने कहा कि यही आसाए अतवक्कौ अलैहा व अहुश बिहा अला गनमी व लिया फीहा मआरिब उखरा। कल्ला मेरा डंडा है। जिससे मोहब्बत होती है ना तो उसे बात ज्यादा करने को दिल चाहता है, भाई ज्यादा बात हो और धम भी बात हो। तो अंबिया अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के सबसे बड़े आशिक हुआ करते हैं, सबसे बड़े आशिक हुआ करते हैं। तो अल्लाह का सवाल था तुम्हारे सीधे हाथ में क्या है, तो जवाब ये था कि डंडा है, बस खत्म। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत बड़े आशिक हैं। तब तो एक मरतबा अल्लाह से कहा कि अल्लाह मुझे दिखा तू कैसा है, मैं देखना चाहता हूँ। तो अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि मूसा लन तरानी, तुम हरगिज़ नहीं देख सकते। वो जिद कर गए, अल्लाह दिखा मुझे कि आप कैसे हैं। अल्लाह ने फरमाया कि आप हरगिज़ नहीं देख सकते। फिर कहा ठीक है, जब जिद ही करते हो तो चलो कुछ तो करते हैं। तो अल्लाह ने अर्श से सामने एक पहाड़ था फर्श पर, उस पर अल्लाह ने तजल्ली डाली। उस तजल्ली का असर था कि पहाड़ तो जल के सुरमा हुआ और मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। तो मूसा अलैहिस्सलाम जवाब ये था कि अल्लाह ये डंडा है, लेकिन जिससे मोहब्बत होती है उसकी उससे बात करने में भी मज़ा आता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने लंबी चौड़ी तकरीर छेड़ दी, हिया आसाय अतवक्कहु अलैहा व अहुश बिहा अला गनमी व लिया फीहा मआरिब उखरा। अल्लाह ये मेरा डंडा है, इसे पत्ते झाड़ता हूँ, इसे बकरियाँ चराता हूँ, इससे टेक लगाता हूँ और भी ढेर सारे काम गिना दिए। अल्लाह ने फरमाया कि अल्किया या मूसा, मूसा छोड़ तो सही। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से छोड़ा तो क्या हुआ, हिया हय्यतुन तसअ, वो एक बल खाता हुआ अज़दहा बन गया। ये हमारे अल्लाह की कुदरत है, जब चाहे शक्लें बदल दें, जब चाहे शक्लें बदल दें। अब मूसा अलैहिस्सलाम तो एकदम घबराए, फितरी बात है कि डर तो लगेगा, अब भागना शुरू किया। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि मूसा भागो ने उसको पकड़ लो, कल्ला डर लगता है मुझे खा जाएगा। अल्लाह ने फरमाया कि घबरा नहीं, पकड़ लो, कल्ला डर लगता है खा ना जाए। अल्लाह ने फरमाया कि मूसा मैं गारंटर हूँ, कुछ नहीं करेगा, पकड़ लो। अब थोड़ा इत्मीनान हुआ, पीछे पलटे तो देखा कि वो तो एकदम मुंह फाड़ के चला आ रहा है। अब मूसा अलैहिस्सलाम बड़े घबराए और दौड़ना शुरू किया दुम की तरफ। अल्लाह पाक पूछ रहे क्या कर रहे हो, कल्ला दुम से पकड़ने जा रहा हूँ। अल्लाह ने फरमाया कि नहीं, दुम से नहीं पकड़ना, मुँह से पकड़ना। तो कल्ला डर लगता है खा ना जाए, वही तो कह रहा हूँ कुछ नहीं करेगा, पकड़ लो। अब बड़ा हिम्मत करके वो हाथ पे कपड़ा लपेट के जो ही अजदहे को टच किया, अल्लाह पाक ने वापस डंडा बना के हाथ में थमा दिया। तो क्या एक पैगाम हम सब के लिए, हम सब के लिए पैगाम है, अल्लाह को राजी कर लो, वो कुदरत और ताकत वाला अल्लाह है। जब चाहे शक्लों को बदल दे, जब वो तुम्हारी बनाने पर आएगा तो कुर्सियों पर फिरौन क्यों ना बैठे हों, अपने कुदरत से तुम्हें आबाद करके दिखाएगा, अपने कुदरत से तुम्हारी जिंदगियां बना के दिखाएगा। और खुदा ना करे, खुदा ना करे, अगर इंसानियत अल्लाह की बागी बन गई, अल्लाह की नाफरमान बन गए और अल्लाह की जमीन को फसाद से भर दिया, तो फिर ये बात भी है कि कुर्सियों पर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को लाकर बिठा दो और जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को लाके बिठा दो, तो फिर हमारे काम ना बनेंगे। क्योंकि काम बनाने वाला तो असल अल्लाह है, वो बनाने पर आता है तो बिगड़ी शक्लों में बना देता है। तो डंडा बना के फिर हाथ में थमा दिया। अब मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा कि मूसा अब बताओ ये क्या है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह ना तो डंडा है ना तो अज़दा है, आप जो चाहेंगे वो हो जाएगा। अब क्या क्या अल्लाह पाक ने इससे करके दिखलाया। अब इसके बाद अल्लाह ने भेजा कि जाओ जाके फिरौन को दावत दो, जाकर फिरौन को दावत दी है। प्यारे भाइयों, अल्लाह ने कुरान हमारी हिदायत की किताब उतारी और इस कुरान में अल्लाह ताला ने हमारी रहबरी फरमाई है, हमें ये बात भी समझाई है कि तुम्हें दुनिया में भेजा हमने दीन की मेहनतों के लिए है, अपने पैगाम को दुनिया के इंसानों तक पहुँचाने के लिए। इसलिए जिनकी कहानियाँ अल्लाह ने हमें सुनाई,
जिनके वाकयात अल्लाह पाक ने हमें सुनाए, वो नबियों के वाकयात अल्लाह ने हमें सुनाए, नबियों की दावत की बातें अल्लाह पाक ने हमें सुनाई कि यह उम्मत दुनिया में अपने नबी के दीन को लेकर चलने वाली, दुनिया में अपने नबी के दीन का पैगाम लेकर चलने वाली। इसलिए तो कुरान ने कहा कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह। कुरान ने कहा कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुमको लोगों के नफा के लिए निकाला गया है, तुम भली बातों को लोगों में फैलाते हो और बुरी बातों से उनको रोकते हो और एक अल्लाह पर ईमान रखते हो। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ने फरमाया था कि तुमको तुम्हारी माँ के पेट से अल्लाह ने दुनिया में भेजा अपने दीन की तबलीग के लिए, अपने दीन के काम के लिए। तो हम नियत करें कि अल्लाह के दीन को लेकर दुनिया में इंशाअल्लाह चलेंगे, आलम में इंशाअल्लाह चलेंगे कि अल्लाह का दीन दुनिया में जिंदा हो जाए, अल्लाह का कलमा दुनिया में बुलंद हो जाए। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि जाओ जाके फिरौन को दावत दो, बड़ा सरकश हो गया है। अब दावत देने पहुंचे, बात की, दावत दी, वो बंदा मानने तैयार नहीं। उसने कहा कि तुम नबी हो, कोई दलील भी है? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे पास दलील है। तो कहा क्या है? मूसा अलैहिस्सलाम ने डंडा जूं ही फिरौन के सामने छोड़ा, वो बड़ा अजदहा बना। वो फिरौन जो अपनी खुदाई का दावा करता था एकदम कूद कर भागा और गया कहाँ? पेशाब करने के लिए, ज़रूरत से फारिग होने के लिए। देखकर उसको बर्दाश्त ना हुआ, अल्लाह पाक ने उसको अजहा बना दिया। अब एकदम घबराया का मूसा इसको उठा ले, मूसा इसको उठा ले, और लोगों से कहा कि इतना बड़ा जादूगर मैंने आज तक नहीं देखा। और खैर फिर ये हुआ कि अब मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उसको दावत दी तो इनकारी हुआ और कौम को दावत दी और कहा कि अल्लाह पाक ने तुम्हें हिजरत का हुक्म दिया, चलो। अब सारी कौम साथ लग गई, 6-6 लाख बनी इसराइल तकरीबन कम बे साथ में थे। अब उनको लेकर चले मूसा अलैहिस्सलाम। रात का वक्त था, काफ़ी देर के बाद जब आगे पहुंचे, फिरौन को भी पता चला कि ये लोग भाग रहे हैं, तो सारी फौज लेके इनके पीछे चल पड़ा। और हुआ यह कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर आगे और पीछे फिरौन। जब आगे पहुंचे तो देखा कि बहरे कुलज़ूम में दरिया बह रहा है, फांटे मारता दरिया। अब कौम बड़ी अजीब कौम थी बनी इसराइल, आज भी बड़ी अजीब है, उस वक्त भी बड़ी अजीब थी। ऐसी अजीब नालायक कौम दुनिया ने कभी नहीं देखी, ऐसी अजीब कौम दुनिया ने कभी नहीं देखी। सारी दुनिया को इस वक्त भी इसी कौम ने परेशान करके रखा हुआ है, इसी कौम ने परेशान करके रखा हुआ है। और ऐसी अजीब कौम अल्लाह की मददों को उतरते देखा था, डंडे को अजदहा बनते देखा था। यहाँ पर जब देखा कि आगे दरिया पीछे फिरौन का लश्कर, तो मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मूसा तूने तो हमें मरवा दिया, हमें तो पता था तू हमें फंसाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, घबराओ नहीं, मेरा अल्लाह मेरे साथ है, मेरा अल्लाह मेरे साथ है। अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे हुए, अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि मूसा अपने डंडे को दरिया पर मार दो। यहाँ पर अकल ये कहती है कि अल्लाह पाक ये कह देते कि पीछे पलटो, फिरौन की खोपड़ी पर मारो, बदबख्त का भेजा खोल के रख दो। अल्लाह पाक ने फरमाया कि नहीं, डंडे को दरिया पर मारो, अकल में उतरने वाली बात नहीं है। लेकिन प्यारे भाइयों, जब बंदे अपनी चाहतों को अल्लाह की चाहतों पर कुर्बान करते हैं और अपनी अकल को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कर लेते हैं, तो फिर अल्लाह ताला वो करता है जो अकल के खिलाफ हुआ करता है, जिसको आम तौर से अकलें कबूल नहीं करती। मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि अपने डंडे को दरिया पर मारो, मूसा अलैहिस्सलाम ने डंडा मारा तो क्या हुआ? अल्लाह पाक ने दरिया को फाड़ कर रख दिया। तो अल्लाह वो कुदरत और ताकत का मालिक कि जब फैसले करें कि भाई पार लगाना, तो बहते दरिया को अल्लाह पाक ने रोक कर दिखाया, 12 रास्ते अल्लाह पाक ने बना दिए, 12 कबीलों को अल्लाह पाक ने पार करवा दिया। पीछे फिरौन का लश्कर इंटर हो रहा है, दरिया में दाखिल हो रहा है। क्या किया? जब इनका आखिरी आदमी किनारे पहुंचा बनी इसराइल का और फिरौन का लश्कर अंदर दाखिल हुआ, अल्लाह पाक ने दरिया का हुक्म दिया कि मिल जा। वो दरिया मिला और सारे फिरौन और फिरौनियों को अल्लाह पाक ने गर्क कर दिया। मेरे प्यारे भाइयों, यह हमें कुरान का पैगाम है, यह हमें अल्लाह उसके रसूल का पैगाम है कि हम अल्लाह को राजी करें, हम अल्लाह को साथ ले लें, हम अल्लाह को खुश कर लें। अल्लाह अपने कुदरत से हमारी दुनिया भी बना के दिखाएगा, अल्लाह अपने कुदरत से हमारी आखिरत भी बना के दिखाएगा। तो ये हमारे लिए पैगाम कि अल्लाह को राजी करो। कैसे राजी करें अल्लाह को, कैसे खुश करें अल्लाह को? तो ये कुरान का पैगाम है कि अल्लाह को खुश करने का रास्ता जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत तालीमात हैं, आपकी पाकीज़ा ज़िंदगी है कि तुम आशिक़े रसूल बन जाओ, तुम ग़ुलामे रसूल बन जाओ, तुम ग़ुलामे मुस्तफ़ा बन जाओ। मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह के इश्क के बाद जिस शख्सियत से हमें सबसे ज़्यादा मोहब्बत करनी, वो अल्लाह के रसूल हैं, वो मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया था कि मेरे नबी जो तुम्हें दें वो ले लो और जिससे मना करें उससे रुक जाओ। और हमारे नबी ने इरशाद फरमाया था कि तुम में कोई भी शख्स
उस वक्त तक कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसको अपने अपने अब्बा से, अपनी औलाद से और सारी दुनिया के इंसानों से और कायनात की हर शय से ज़्यादा मैं उसको महबूब ना हो जाऊं, वो बंदा कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता। हमें सबसे ज़्यादा मोहब्बत अपने रसूल से होना चाहिए, हमें सबसे ज़्यादा मोहब्बत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से होना चाहिए। आज इस मोहब्बत में कमी है, जिसको जिससे मोहब्बत होती है उसकी हर लाइफ स्टाइल से मोहब्बत हुआ करती, उसकी एक एक अदा से मोहब्बत हुआ करती है। आज दावा तो हर बंदा कर लेता है कि साहब मैं भी आशिक रसूल हूँ, साहब मैं भी गुलाम रसूल हूँ। तो ये सवाल बनता है कि कौन सा इश्क रसूल है कि आंखें बेकाबू हो रही हैं, ये कौन सा इश्क रसूल है कि जुबान झूठ पर चल रही, ये कौन सा इश्क रसूल है कि जुबान गाली भी दे रही, जुबान गीबत भी कर रही, जुबान लानतान भी कर रही, जुबान फहश बातें भी कर रही, ये कौन सा इश्क रसूल है कि मोबाइल में नंगी फिल्में चल रही, ये कौन सा इश्क रसूल है कि औरों की बेटियों पर गलत निगाहें पड़ रही, ये कौन सा इश्क रसूल है कि मुसलमान भी गाने और मौसीकी सुनकर जिंदगी गुजारें, ये कौन सा इश्क रसूल है कि नौजवान नशने वालों को जिंदगी के आइडियल बना जाएं, ये कौन सा इश्क रसूल है कि मुसलमानों की शादियों में भी डीजे बजाए जाएं, नाच गाने की महफिलें कायम की जाएं, ये कौन सा इश्क रसूल है कि भूल कर भी कुरान याद ना आए, भूल कर भी अल्लाह याद ना आए, भूल कर भी अल्लाह के रसूल याद ना आए, ये कौन सा इश्क रसूल है कि घरों में माँ बाप को गालियां दी जाएं, ये कौन सा इश्क रसूल है कि घरों में बीवियों पे मारपीट की जाए, बीवियों को जलील किया जाए, ये कौन सा इश्क रसूल है कि मुसलमानों के हाथ में शराब के जाम चल गए, ये कौन सा इश्क रसूल है कि मुसलमान मुसलमान के खून का प्यासा बन जाए, मुसलमान मुसलमान की जान माल का दुश्मन बन जाए। प्यारे भाइयों, ये इश्क रसूल नहीं, इश्क रसूल का धोखा। इश्क रसूल जिंदगी का अंदाज बदल देता है, इश्क रसूल जिंदगी की तरजीहात बदल देता। जो नबी के आशिक होते हैं उनके अंदाज ही निराले हुआ करते हैं, उनके अंदाज ही निराले हुआ करते हैं। सहाबा अल्लाह के रसूल के बड़े आशिक थे, और कैसे आशिक थे। साहबा फरमाते हैं, हमें रात में हुजूर का ख्याल आता था तो हमें यूं लगता था कि अगर जाकर जियारत ना कर लें तो हमारी जान निकल जाएगी। बल्कि बाद साहबा का हाल ये था कि अल्लाह के रसूल के दरवाजे पर रात में 3 बज रहा है, दरवाजे पर आकर बैठे हुए हैं कि अभी अल्लाह के रसूल तहज्जुद के मौके पर वजू करने निकलेंगे, ज़रूरत से फारिग होने निकलेंगे, आपको देखकर अपने दिल की तस्कीन का सामान कर देंगे। वो कितना अल्लाह के रसूल से प्यार करने वाले, वो कितना अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाले। हमारे नबी दुनिया से रुखसत हुए थे, वो दिन बड़ा अजीब था। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा था, माज़ा अला मन शम्मा तुरबत अहमदा अल्लाह यशम्मा मुदा ज़माने गवालिया सुब्बत अलैहि अल मसाइब लौ अन्नहा सुब्बत अलल अय्याम लसरना लयालिया। कहा कि मेरे अब्बा के इंतकाल की वजह से मुझ पर ऐसी सख्त मुसीबत आई कि अगर उस मुसीबत को दिन पर डाल दिया जाता तो दिन भी रात से तब्दील हो जाते, दिन भी रात से बदल जाते। साहबा के लिए वो दिन बड़ा अजीब था। हज़रत उमर तो तलवार निकाल के खड़े हो गए, कहा कि जो कहेगा हुज़ूर दुनिया से रुख्सत होगा उसकी गर्दन मार दूंगा। हज़रत उस्मान की ज़ुबान बंद हो गई गम की वजह से, हज़रत अली की ज़ुबान बंद हो गई गम की वजह से। अक्सर होता है कि गम में जब आदमी आउट ऑफ कंट्रोल होता है, बर्दाश्त ना होता, तो फिर ज़ुबान बंद हो जाती, जुबान आदमी की साथ नहीं देती। तो साहबा की ज़ुबानें बंद हो गई। एक साहबे रसूल मदीना के बाहर निकले, देखा कि कोई साहबी अपने खेत में और बाग में काम कर रहे हैं, हाथ में कुदाल है। तो कंडीशन देख के लगा कि शायद इनको पता ही नहीं कि शहर में क्या हो गया। कहा कि भाई तुम्हें पता नहीं क्या हुआ। उन्होंने कहा भाई क्या हो गया बताओ तो सही। उन्होंने कहा भाई अल्लाह के रसूल दुनिया से रुखसत हो गया, अल्लाह के रसूल का विसाल हो गया। ये सुनना था उस आशिक के हाथ से कुदाल छोड़ गया, आसमान की तरफ अपनी आंखों को उठाया और आसमान की तरफ देख कर अल्लाह पाक से कहा कि मेरे प्यारे अल्लाह, मेरी आँख थी कि तेरे हबीब की जियारत करता, मेरे कान थे कि तेरे नबी की बातों को सुनता। जब हमारे नबी इस दुनिया में नहीं है, मुझे इस आँख की रोशनी की कोई ज़रूरत नहीं, मुझे इस जुबान की, इस कान की समात की कोई ज़रूरत नहीं। अल्लाह मेरी आँख भी वापस ले ले, मेरे कान की समात भी वापस ले ले। दिल की दुआ थी, अल्लाह ने आँख की रोशनी भी ली, अल्लाह ने कान की समात भी ली। कितने बड़े आशिक थे, और कैसा हुजूर पर अपनी जान निसार करने वाले, अपनी जानें कुर्बान करने वाले। वो तो जान कुर्बान करते थे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। उहद का मौका था, अल्लाह के रसूल काफिरों में घिर गए, सहाबा हुजूर की हिफाजत कर रहे हैं। पहले दो
सहाबा थे, बाकी सारे सहाबा तो मैदान कारजार में। अल्लाह के रसूल के पास दो सहाबी हजरत तलहा इब्ने उबैदुल्लाह, हजरत साद इब्ने मुआज रदी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत तलहा इब्ने उबैदुल्लाह के एक हाथ में तलवार, दूसरा हाथ खाली। दुश्मन हमला करते तो अपने हाथ पर उनके हमले को रोकते और तलवार से हमला करते, पूरा हाथ शल हो गया, पूरा हाथ कट गया। जब सहाबा कहते हम वापस पहुंचे, अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु वापस पहुंचे तो कहा कि अल्लाह के रसूल फरमा रहे थे कि अपने भाई तलहा को संभालो, इसने अपने ऊपर जन्नत को वाजिब कर लिया है। और आपने इशारत फरमाया था कि कोई किसी शहीद को जमीन पर चलता फिरता देखना चाहे वो तलहा इब्ने उबैदुल्लाह को देख ले। अपने नबी पर अपनी जान निछावर कर गए, अपनी जान कुर्बान कर गए। और अबू दुजाना रजी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल, उनके पास ढाल नहीं है, अल्लाह के रसूल पर तीरों की बौछार हो रही, वो सामने आकर खड़े हो गए, सारे तीर हजरत अबू दुजाना पर लग रहे हैं। ये हुजूर से इश्क करने वाले लोग थे। मेरे प्यारे भाइयों, हमारी नजात का रास्ता ये है कि हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे चलें, आपकी पाकीज़ा अदाओं को अपनी ज़िंदगी में जगह दें, आपसे इश्क करें, आपसे मोहब्बत करें, आपकी एक एक सुन्नत को बतकल्लुफ अपने अंदर में पैदा करने की कोशिश करें। मेरे नबी खाते कैसे थे, मेरे नबी सोते कैसे थे, मेरे नबी चलते कैसे थे, मेरे नबी के अखलाक कैसे, मेरे नबी का माशरा कैसा, मेरे नबी के मामलात कैसे, हमारे नबी का रवैया बीवियों के साथ कैसा, आपके मामलात माँ के साथ कैसे, बच्चों के साथ कैसे। एक एक सुन्नत को अपने अंदर में जिंदा करें। अल्लाह की कसम, ये सुन्नतें दुनिया और आखिरत की नजात का जरिया बनेगी, दुनिया और आखिरत की कामयाबी का जरिया बनेगी। अल्लाह के रसूल ने अपनी उम्मत का मिजाज बनाया कि देखो अल्लाह के रसूल तुम्हें मिल जाएं, दुनिया और आखिरत की कामयाबियाँ तुम्हारा अपना मुकद्दर हो जाएंगी। इसीलिए हुनैन का वाकया बड़ा अजीब है। अल्लाह के रसूल ने जब बहुत सारी फतूहत हुई, आपने माल गनीमत तकसीम फरमाया। हुनैन का गजवा बड़ा अजीब गजवा, जिसमें बहुत सारे मक्का के काफिर भी शरीक थे, मक्का के मुशरिकीन भी शरीक थे। और हुआ यह कि अक्सर कलमा पढ़ते चले गए। आपके अखलाक को देखकर, आपकी सखावत को देखकर, आपकी अच्छी जिंदगी को देखकर कलमा पढ़ते चले गए। आपने जियराना के मकाम पर 10 दिन तक माल गनीमत को जमा करके रखा और इंतजार किया कि अगर ताइफ और बनू साद और हुनैन ये सारे लोग अगर आके तौबा कर लें और कलमा पढ़ लें तो इनका पैसा इनको वापस लौटा दूंगा। लेकिन जब वो ना आए तो अब अल्लाह के रसूल ने माल गनीमत तकसीम फरमाया और तकसीम में ये किया कि नए नए लोगों को खूब दिया और पुराने जो अंसार थे उनको 1 रुपया भी नहीं दिया। सारा पैसा मुहाजरीन में तकसीम हो गया। अब जब तकसीम हुआ ना तो सहाबा में चूंकि जवान भी थे और बुजुर्ग सहाबा भी थे तो जवानों की जुबान पर ये जुमले आ गए, वल्लाही लकिया वल्लाही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौमहुम। उनकी जुबान का ये जुमला सीरत की किताबों में लिखा, कहा कि ऐसा लगता है कि अल्लाह के रसूल तो अपनी कौम से जा मिले, अभी हमारे साथ मदीना नहीं जाएंगे। इन्होंने तो सारा माल गनीमत अपने लोगों में तकसीम कर दिया। अब बात तो कहीं रुकती नहीं है ना, इसे कहते हैं कि आदमी को अपनी जुबान की बड़ी हिफाजत करनी चाहिए। तौले फिर बोले, बात होते होते अल्लाह के रसूल तक पहुंच गए। जब पहुंची तो आपने फौरन फतवा नहीं दिया बल्कि आपने तहकीक के लिए हजरत साद इब्ने उबादा रदी अल्लाह अन्हु को बुलाया और बुलाकर कहा कि साद ये क्या बात है जो मेरे कान तक पहुंचे है। तो उन्होंने कहा कि हजरत हमने नहीं कही है, हमारे कुछ जोशीले नौजवानों ने जुमले कहे हैं। तो आपने फरमाया कि साथ ठीक है, उन्होंने कहा, लेकिन इस बारे में तुम क्या बोलते हो, तुम्हारे दिल में क्या है। तो सहाबा तो सहाबा थे, जो अंदर होता था वो जुबान पर होता था। उन्होंने बिल्कुल खुल के कहा हजरत ये बात तो मेरे दिल में भी खटक रही है कि जब कुर्बानी का मौका था तो आपने हमको ही आगे किया और आज माल आया तो आपने अपने इलाके वालों को दे दिया। आप नाराज नहीं हुए, आप इस मौके पर नाराज होके कह सकते थे कि साथ तुम मेरे बारे में ये बात सोचते हो, कहीं जहन्नम तुम्हारा मुकद्दर ना हो जाए। हम कुर्बान जा अपने साथियों को कैसे प्यार से लेकर चलें, कैसे निभा कर लेकर चलें। आपने फरमाया कोई बात नहीं, अपने सारे अंसार को जमा करो। उन्होंने अंसार को एक बड़े खीमे में जमा किया। अल्लाह के रसूल बयान करने के लिए आए, बयान बड़ा अजीब था कि सहाबा की रो रो कर हिचकियां बन गईं। आपने आकर इरशाद फरमाया, या माशर अंसार अलम आतिकुम दुल्लालन फहदाकुम अल्लाह वआलतन फअगनाकुम अल्लाह वआदान फअल्लफ बैन कुलूबकुम। कांसार, क्या ये सच नहीं है कि तुम गुमराह थे, अल्लाह ने मेरे जरिए से तुमको ईमान दे दिया। क्या ये सच नहीं है कि तुम फकीर थे, अल्लाह ने मेरे जरिए से तुमको घनी कर दिया। और तुम आपस में लड़ाई भिड़ाई करने वाले थे, अल्लाह ने मेरे जरिए से तुम में मोहब्बत पैदा
कर दी। तो अंसार तो बड़े हैरान थे, उनकी आंखें फटी और जुबान बंद। आपने फरमाया कि अफला तुजीबुन या माशर अंसार, ए अंसार क्या तुम मेरी बात का जवाब न दोगे? उन्होंने कहा कि हजरत हम आपकी बात का क्या जवाब दे सकते हैं, बस एक जुमला, अलमन्नु लिल्लाहि वली रसूलिही, हम पर तो अल्लाह उसकी रसूल का बहुत बड़ा एहसान है। आपने फरमाया कि अंसार, आपने फरमाया वल्लाहि लौ शितुम लक़ुलतुम फसदक़तुम वसद्दक़तुम, कि अंसार अल्लाह की कसम अगर तुम चाहो तो तुम ये कह सकते हो और तुम अपनी बात में सच्चे होगे और तुम्हारी बात की तस्दीक की जाएगी। तुम चाहो तो कह सकते हो कि अल्लाह के रसूल जब आप हमारे आए, जितना तरीदन फ़ावैना का, जितना तरीदन फ़ावैना का वख़ाइफ़न फ़ामन्ना का वमखदूलन फ़नसरना का, हुज़ूर जब आप हमारे पास आए थे ना तो लोगों ने आपको निकाल के फेंका था, हमने आपको ठिकाना दिया था, लोगों ने आपका इनकार किया, हमने आपका इकरार किया और आप फकीर हो गए थे, हमने आपके साथ माली हमदर्दी की और आप जब आए तो खौफज़दा थे, हमने आपको अमन दिया, आप आए तो बेयारो मददगार थे, हमने आपकी नुसरत की। साहबा की तो रो रो कर हिचकियाँ बदी थी। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया अफला तरदौना या माशर अंसार अयधब الناس الى رحالهم بالشاء والبعير وتذهبون برسول الله الى رحالكم। आपने फरमाया कि अंसार क्या तुम इस बात पर राजी नहीं कि लोग अपने घरों को जाएं तो भेड़ और बकरियां लेकर जाएं और जब तुम अपने घरों को जाओ तो अल्लाह उसके रसूल को लेकर जाओ, कि तुम्हारे साथ अल्लाह का रसूल हो। सहाबा ने कहा कि हम इस बात पर राजी कि हमें अल्लाह मिल जाए, अल्लाह का रसूल मिल जाए, इसके अलावा हमें कुछ भी नहीं चाहिए। मेरे प्यारे भाइयों, हमें अपने नबी की ज़ात अक़दस से मोहब्बत होनी चाहिए, हमें अपने नबी की सुन्नतों से मोहब्बत होनी चाहिए, उनके पाकीज़ा अमाल से मोहब्बत होनी चाहिए। अल्लाह ने फरमाया कि मेरा नबी जो दे वो ले लो और जिससे मना करने उससे रुक जाओ। हम अपने नबी की पाकीज़ा तालीमात पर अमल करें, हम अल्लाह से जुड़ें, हम अमाल से अपनी ज़िंदगी को मुज़य्यन करें, हम अपनी ज़िंदगी में खूबसूरत अमाल को दाखिल करें। आपने अपनी उम्मत को अमाल से जोड़ा, अमाल से जोड़ा। इसे ऐसे मौके पर मैं एक रिवायत आमतौर से पेश करता हूँ। एक सहाबी एक मरतब आए और आकर 25 सवालात किए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और आपने हर सवाल का जवाब अमल से दिया। उन्होंने कहा कि हज़रत मैं अमीर बनना चाहता हूँ। तो मेरे ख्याल से इस पूरे मजमे में कोई ऐसा बंदा नहीं है जो गरीब बनना चाहते, और एक बनना चाहते। तो कहा भाई अमीर बनना चाहता हूँ। तो आपने इरशाद फरमाया भाई क़िनात इख्तियार करो, तुम सबसे बड़े मालदार हो जाओ। कहा हज़रत मैं आलिम बनना चाहता हूँ। तो फरमाया कि तक़वा इख्तियार करो, तुम सबसे बड़े आलिम बन जाओगे। कहा जी इज्जतदार बनना चाहता हूँ। तो फरमाया लोगों के सामने हाथ फैलाना छोड़ दो, तुम सबसे बड़े इज्जतदार बन जाओगे। कहा जी हज़रत मैं अच्छा इंसान बनना चाहता हूँ। फरमाया लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा पहुँचाओ। कहा जी हज़रत मैं इंसाफ करने वाला बनना चाहता हूँ। तो फरमाया कि जो अपने लिए पसंद करो वही दूसरों के लिए पसंद करो। फिर कहा हज़रत मैं ना पहलवान बनना चाहता हूँ। तो आपने फरमाया कि सिर्फ अल्लाह पे भरोसा करो, तुम सबसे बड़े ताकतवर बन जाओगे। कहा जी हज़रत मैं अल्लाह की बारगाह में आला दर्जा चाहता हूँ। तो आपने इरशाद फरमाया कि अल्लाह का जिक्र कसरत से किया करो, अल्लाह का जिक्र कसरत से किया करो। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। प्यारे भाइयों, अल्लाह का जिक्र बड़ी दौलत है, अल्लाह की याद बड़ी दौलत है। हम सारे ये नियत करें इंशाअल्लाह कि दिन भर में कम से कम आधा घंटा तो अपने अल्लाह को देंगे, कम से कम आधा घंटा तो अपने अल्लाह को देंगे कि हम हों और अल्लाह हो और कोई और ना हो। अल्लाह की याद के साथ वक्त गुजारना, अल्लाह के जिक्र के साथ वक्त गुजारना, हम अल्लाह की याद के लिए वक्त निकालें। तो कहा अल्लाह का जिक्र कसरत से किया करो। उन्होंने कहा कि हज़रत मैं अपनी दुआओं की कबूलियत चाहता हूँ। तो आपने इरशाद फरमाया देखो हराम ना खाना। प्यारे भाइयों, ये याद रखने की बात है, जब हराम लुक्मा इंसान के पेट में उतरता है ना, इसकी दुआ इसके सर के ऊपर भी नहीं जाती। इसलिए बंदा अपने कारोबार में झूठ से बचे, सूद से बचे और धोखा देने से बचे और माल हड़पने से बचे। ये बर्बादी की राह है, ये तबाही की राह है। इसकी वजह से बंदे की दुआ इसके सर के ऊपर भी नहीं चढ़ा करती। और याद रखने की बात है कि जब हराम लुक्मा इंसान के अपने पेट में उतरता है ना, फिर इसकी आंखें काबू में नहीं हुआ करती, इसकी जुबान काबू में नहीं हुआ करती, इसका वजूद काबू में नहीं हुआ करता। हराम लुक्मे की वजह से हराम अमाल की तरफ रगबत हुआ करती है। लिहाजा हम अपनी कमाइयों पर नजर करें। उन्होंने कहा कि हजरत मैं अपनी दुआओं की कबूलियत चाहता हूँ, पर मैं हराम न खाओ। कभी हजरत अपने ईमान की तकमील चाहता हूँ, पर मैं अपने अखलाक अच्छे बना लो। कभी हजरत मैं अपने रिस्क में कुशादगी चाहता हूँ,
तो फरमाया कि हमेशा बावजू रहा करो। काजी हजरत मैं कयामत के रोज गुनाहों से पाक होकर अल्लाह से मिलना चाहता हूँ। तो फरमाया कि जनाबत के फौरन बाद गुस्ल किया करो। काजी गुनाहों में कमी चाहता हूँ। फरमाया कि कसरत से इस्तग़फार किया करो। रब्बिग़फिरली अल्लाहुम्मग़फिरली अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, ताकि कसरत से इस्तग़फार किया करो। काजी हजरत मैं कयामत के रोज नूर में उठना चाहता हूँ। फरमाया कि जालिम न बनना, जालिम आदमी कयामत में अंधेरों में होगा, जुल्म करने वाला कयामत में अंधेरों में होगा। फिर कहा कि हजरत मैं चाहता हूँ अल्लाह मुझ पर रहम फरमाए। फरमाया कि तुम अल्लाह के बंदों पर रहम किया करो। कदी मैं चाहता हूँ अल्लाह मेरी पर्दा पोशी फरमाए। फरमाया कि तुम अल्लाह के बंदों की पर्दा पोशी किया करो। फिर कदी हजरत मैं ना रुसवाई से बचना चाहता हूँ, मैं जिल्लत से बचना चाहता हूँ। तो आपने फरमाया कि देखो जीना से बचना, जीना से बचना। प्यारे भाइयों, अल्लाह की धरती पर जीना का इर्तिकाब करने वाला इज्जत के साथ सर उठा के जीने का हक नहीं रखता। जिल्लत उसका अपना मुकद्दर हुआ करता है, बर्बादी उसका अपना मुकद्दर हुआ करता है। आज ये शक्लें आम हो रही, आज ये चीजें आम हो रही। बहते बहाव में बह जाना तो सारी दुनिया ही जानती है, असल मुखालिफ तैरना ये कमाल की बात हुआ करती है। सारी दुनिया की आंखें बेकाबू, हम आंखें झुका कर जिंदगी गुजारें और कदम गलत राहों पर चल रहे हैं, हम बच कर जिंदगी गुजारें, हया और पाकदामनी के साथ जिंदगी गुजारें। हदीस में आता है कि जिस कौम में सूद फैल जाए और जिस कौम में जीना फैल जाए, उस कौम के लोगों ने अपने ऊपर अल्लाह के आज़ाब को हलाल करके रखा हुआ है। इसलिए शरीयत ने इंसान जीना से बचे तो उसकी पहली स्टेप पर रोक लगाई है। कुरान में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया कि ईमान वालों अपनी आंखों को झुकाओ और अपनी शर्म गाहों की हिफाजत करो। बीच में तो बहुत सारी स्टेप हुआ करती है, लेकिन याद रखने की बात है स्टार्टिंग बदनजरी से हुआ करती है और इख्तिताम जीना पर हुआ करता है। इसलिए कहा कि अपनी आंखों को झुका कर जिंदगी गुजारो। आंखों का झुकाना बड़ी दौलत है, आंखों की हिफाजत बड़ी दौलत है। इस दिल को आबाद करना, हम आंखों को झुकाने वाले बन जाए। अल्लाह की कसम, अल्लाह इस दिल में वो सुकून अता करेगा जो बादशाहों को मयसर ना हो। और अगर खुदा ना करे आंखें बेकाबू हो गई तो याद रखना सारी दुनिया के अल्लाह वाले भी इकट्ठे हो जाएं तो उस बंदे के दिल की दुनिया नहीं बदल सकते, उसकी तरबियत नहीं कर सकते। हमारे एक बुजुर्ग थे हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने अशआर इस मौके पर कहे थे। उन्होंने कहा था बेपर्दा हसीनों से हुआ तंग जमाना, आंखों ने शुरू कर दिया अब दिल को सताना, मुमकिन नहीं सूरत में ना हो कोई तगैर, बेकार है फिर इनसे तेरा दिल का लगाना। लेकिन अगर आंखों को तू ना उनसे बचाए, मुमकिन नहीं फिर दिल का तेरा उनसे बचाना। आंखों की हिफाजत में है इस दिल का सुकून भी, वो नफ्स करे तुझसे कोई और बहाना, धोखा है तुझे लुत्फ हसीनों से मिलेगा, इबलीस के कहने से कभी इस पे ना जाना। और पागल की तरह फिरते हैं उशाक मजाजी, बेचैन है दिन रात ये बदनाम जमाना, रहना है अगर चैन से सुन लो ये मेरी बात, आंखों को हसीनों की नजर से न मिलाना। अख्तर की एक बात नसीहत की सुनो तुम, इन मुर्द हसीनों से कभी दिल न लगाना। प्यारे भाइयों, आदमी नजरों की हिफाजत करे अल्लाह उसको जीना से बचाएगा। और जीना तक जो बंदा पहुंचता है, जिल्लत उसका अपना मुकद्दर, तबाही उसका अपना मुकद्दर, बर्बादी उसका अपना मुकद्दर, इल्ला ये कि तौबा कर ले। तो कहा मैं रुसवाई से बचना चाहता हूँ, फरमाया कि जीना से बचो। कहा हजरत मैं चाहता हूँ कि अल्लाह उसके रसूल का महबूब बन जाऊं, अल्लाह उसके रसूल का प्यारा बन जाऊं। आपने इरशाद फरमाया कि जो अल्लाह उसके रसूल का महबूब हो ना, उसको अपना महबूब बना लो। क्या मतलब? कि मिलने वालों से राह पैदा की जाए, अल्लाह वालों से राह पैदा की जाए, अल्लाह वालों से दोस्तियां की जाएं, उनकी सोहबत में कुछ वक्त गुजारे जाएं, उनके हाथों में हाथ दिए जाएं, उलमा से मोहब्बत करें, अल्लाह वालों से मोहब्बत करें, दीन पर चलने वालों से मोहब्बत करें। यह अल्लाह की मोहब्बत के हुसूल का रास्ता। फिर कहा दी हजरत मैं अल्लाह का फरमा बरदार बनना चाहता हूँ, तो फरमाया कि फराइज का एहतमाम किया करो। कभी एहसान करने वाला बनना चाहता हूँ, तो फरमाया कि अल्लाह की यूं बंदगी करो कि तुम उसे और वो तुम्हें देख रहा है। काजी हजरत कौन सी चीज गुनाहों से माफी दिलाएगी? फरमाया कि आंसू, आजजी, बीमारी। काजी कौन सी चीज दोजख की आग को ठंडा करेगी? फरमाया दुनिया की मुसीबतों पर सब्र करना। काजी हजरत अल्लाह के गुस्से को क्या चीज सर्द करती है? फरमाया कि चुपके चुपके सदका करना, सिला रहमी करना। काजी सबसे बड़ी बुराई क्या है? फरमाया कि बद अखलाकी और बुखल। काजी सबसे बड़ी अच्छाई क्या है? फरमाया कि अच्छे अखलाक, सब्र और तवाज़ो। काजी हजरत मैं अल्लाह के गुस्से से बचना चाहता हूँ। आखिरी सवाल,
आपने फरमाया कि लोगों पे गुस्सा करना छोड़ दो, हम नबी की इन पाकीज़ा तालीमात पर अमल करें, नबी के दीन को ज़िंदगी में जगह दें और ये दीन सारे आलम में ज़िंदा हो जाए। उसके लिए दीन की खूबसूरत मेहनतों में लगें। इसमें मैं तीन मेहनतों की तरफ बतौर ख़ास मुतवज्जे करता हूँ। एक, ये बात अल्लाह की तौफीक से कहता हूँ कि फितनों का ज़माना, जब उम्मत वबा के दौर में डॉक्टर से महरूम हो जाए तो ख़तरा इस बात का कि हलाकत तक पहुँचेगी, और फितनों के दौर में उम्मत अगर उलमा से दूर हो जाए तो यह बात पक्की है कि गुमराही तक पहुँचेगी। लिहाजा उलमा से जुड़कर ज़िंदगी गुजारें। दूसरी बात याद करता हूँ कि जैसे बदन बीमार होता है हम डॉक्टर के पास जाते हैं, अरे ये रूह भी बीमार हुआ करती है, ये दिल भी बीमार हुआ करता है, हसद है, जलन, बुग्ज़, अदावत, बड़ा बनने का जज्बा, गुनाहों की गंदी आदत, इसका रास्ता अल्लाह वालों की सोहबत है। और फिर प्यारे भाइयों, अल्लाह का दिन सारे आलम में जिंदा हो जाए, उसके लिए दावत तबलीग की खूबसूरत मेहनत, जिसमें मुस्बत बनकर अखलाक के साथ, इखलास के साथ हर एक को अपना समझकर, और ये जो छोटा सा पाव भर का दिल है ना, इसको समंदर से ज्यादा वसी करके, समंदर बोले तो सब अंदर सारी दुनिया की गंदगी लेता है और सबको पाक करके फेंक देता है। ये दिल किसी के बारे में गंदा ना हो, हर एक के पास जाना, औरों की दाढ़ियों में हाथ लगाना, उनके दरवाजों की कुंडियां खटखटाना और हर एक को अल्लाह उसके रसूल से जोड़ने की मेहनत करना, ये हमारी अपनी दावत तबलीग की मेहनत है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह पाक हमें समझ अता फरमाए, अमल की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।